अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त मसाला टी रेसिपी। वैसे भी आजकल काफ़ी सर्दियाँ बढ़ी हैं, तो और गर्मा गर्म चाय हो तो बेस्ट कॉम्बिनेशन है विंटर्स के साथ। और साथ ही मसाला टी बहुत अच्छी होती है फ्लू के लिए, कफ वगैरह आपको है या आपको कोई भी डिजेस्टिव प्रॉब्लम है तो बेस्ट टी रेसिपी है। इसके लिए आपको बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स चाहिए। नॉर्मल चाय की पत्ती, चीनी है, हाफ टेबल स्पून पत्ती है और 1 टेबल स्पून चीनी है। इसके साथ 2 लौंग ले रही हूँ मैं। जो सौंफ है इसको मैं ले रही हूँ तकरीबन हाफ टी स्पून। अदरक के 2 टुकड़े हैं, एक दालचीनी है और एक इलायची है। आप 2 भी यूज़ कर सकते हैं। और तकरीबन मैंने लिया 1.5 कप दूध। बहुत ज़बरदस्त बनती है। सिंपल एक पतीला ले लें, उसके अंदर अपना दूध ऐड कर लें, हल्का सा पानी ऐड कर लें तकरीबन 2 टेबल स्पून। उससे दूध बहुत अच्छा बॉयल होता है। इसको हम करेंगे बॉयल। जब दूध से अच्छी तरह से बॉयल हो जाएगा उसके बाद हम इसके डालेंगे चीनी और पत्ती। लेकिन दूध बॉयल करने से पहले इसके अंदर हम ऐड कर देंगे अपने इंग्रेडिएंट्स, जिस तरह सौंफ हो गए, दालचीनी हो गई, लौंग हो गए, इलायची हो गई। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तमाम इंग्रेडिएंट्स आपके किचन में अवेलेबल होते हैं और सर्दियों में इसको ज़रूर बना के पिएं। ये आपको काफ़ी रिलीफ देता है कफ से और ज़ुकाम वगैरह से, और ये काफ़ी ज़बरदस्त इसका टेस्ट होता है। कई लोग समझते हैं कि हम इसमें दालचीनी जब डालेंगे इसका टेस्ट बहुत ख़राब हो जाएगा, लेकिन यकीन माने मुझे भी पहले ऐसा लगता था। जब मैंने ट्राई की तो मुझे बहुत पसंद आई। इसमें जो सौंफ का एक टेस्ट आता है और साथ हल्का सा जिंजर का आता है। इट इज़ बेस्ट रेसिपी टू मेक इन विंटर्स। आई होप जब आप बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छी लगेगी, आप बार बार इसको ट्राई करेंगे। जिस तरह आप जनरली नॉर्मल टी बनाते हैं वैसे ही चाय बनानी है। सिंपल आपने इन चीज़ों को डाल के अच्छी तरह बॉईल करना है दूध को, ताकि इनका जो टेस्ट और फ्लेवर है वो मिल्क में अच्छी तरह से आ जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीनी और पत्ती साथ ही। अगर आप नए हैं तो आपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। और आपको वीडियो अच्छी लगे और चाय अच्छी लगे, अगर आप मेरी तरह चाय बहुत पसंद करते हैं तो आपने ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना है। और हमें आप फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चाय पाकिस्तान और इंडिया के लोगों को बहुत पसंद होती है। चाय के बगैर तो पूरा दिन इनकम्प्लीट। तो आपके लिए बेस्ट रेसिपी, अगर आप मेरी तरह चाय को बहुत पसंद करते हैं तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक दीजिएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। आई होप आपको ये टी बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि बहुत सिंपल है और नॉर्मल इंग्रेडिएंट है, आपको आराम से किचन में मिल जाएंगे। और बहुत ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है ये विंटर्स के साथ। इसके अंदर मैं डाल दूँगी चाय की पत्ती, आप कोई पत्ती यूज़ कर सकते हैं। ये आप देखें कितना ज़बरदस्त कलर आया है। इसका कलर तकरीबन नॉर्मल दरमियाना होता है। इसमें से मैंने दालचीनी का टुकड़ा निकाल दिया ताकि बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर ना हो। सिंपल, जब आपका फेवरेट कलर आ जाए गोल्डन ब्राउन, आप इसको सर्व कर लें किसी मग में डाल के। साथ बिस्किट सर्व कर सकते हैं, रस्क सर्व कर सकते हैं, सिंपल चाय एंजॉय कर सकते हैं। और बहुत ज़बरदस्त इसका गोल्डन ब्राउन कलर आया। आपने ज़रूर ट्राई करनी है। अपना बहुत ख्याल रखें और इस चाय को अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर कोई बीमार है उसको ज़रूर बना के दें। बेस्ट टी है फ्लू वगैरह के लिए। और हमेशा की तरह अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।